दोस्तों वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बैट रिपेयर अड्डा। तो दोस्तों आज हम यूएसटी की बैट की बात करने जा रहे हैं। तो उसके अंदर इतनी क्रिटिकल सिचुएशन है कि हर ग्रेन्स खुली हुई है, यहाँ तक कि कोई एक ऐसी ग्रेन्स नहीं है जो मैंने रिपेयर ना की हो इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों लास्ट तक इस वीडियो को देखना यार, काफ़ी मेहनत लगती है बैट रिपेयर करने में, और उससे ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, फिर उससे ज़्यादा मेहनत लगती है एडिट करने में। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना, और दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों बात करते हैं इस बैट के बारे में। तो दोस्तों इसका बैट का हैंडल भी रिपेयर किया गया है, बॉटम, साइड एज और इनसाइड ग्रेन्स ये सब टोटली रिपेयर की गई है। माइनर से माइनर प्रॉब्लम को डिटेक्ट करके उसको रिजोल्व किया गया है। तो दोस्तों अगर किसी को बैट रिपेयर करवाना है या कस्टम बैट की रिक्वायरमेंट है या न्यू बैट की रिक्वायरमेंट है, तो डिस्क्रिप्शन में अपना मोबाइल नंबर मिलेगा, सीधा वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हो या व्हाट्सअप कर सकते हो या कॉल कर सकते हो सीधा। तो दोस्तों मैं ये बताना भूल गया, ये बैट किसका है। ये बैट है मिस्टर मोहित का, जो कि ग्रेटर नोएडा से रिपेयर के लिए आया था। और उनकी जो कॉन्फ़िगरेशन थी काफ़ी हटके थी। जो उनकी कॉन्फ़िगरेशन उन्होंने बताया था रिफर्बिशिंग का, वेट रिड्यूस का, मतलब ये था यहाँ इसका मतलब मैं क्या बोलूँ यार, इस चीज़ के लिए मेरे पास कहते हैं ना नो कमेंट्स, कोई वर्ड ही नहीं है मेरे पास में। क्योंकि उन्हें ये चाहिए था कि यहाँ से मुझे बॉटम इतने चाहिए, पॉइंट के अंदर उन्होंने बताया। कोई नहीं, जैसा उन्होंने बताया उसी के अकॉर्डिंग इस बैट को कम्प्लीटली रिपेयर कर दिया गया था। दोस्तों ये फाइनली इसकी पूरी लास्ट तक वीडियो देखना, और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।
What we do here is go back.